जी मेरे भाई, ये देखें, ये गोल्डन पेंट मैं बनवा के लेके आया हूँ। अब ये फ्यूल टैंक के ऊपर मैंने डिज़ाइन बनाना है, लेकिन ये भट्ठी वाला पेंट नहीं है, ये विलायती पेंट है और ये पेंट थोड़ा सा महंगा होता है। जो भट्ठी वाला पेंट है मेरे भाई, जो गोल्डन कलर है वो आपको 1000-1200 का क्वार्टर मिलेगा, ये आपको तकरीबन को 7-8 हज़ार रुपये का क्वार्टर मिलेगा, ये डिफरेंस है। इसकी क्वालिटी ज़्यादा है, इसके कलर शेड बड़ी प्यारी है। तो ये देखें, ये आपको जो नज़र आ रहा है, ये देखें, ये ढक्कन के नीचे गोल्डन पेंट लगा हुआ है। तो खाली ये पेंट मैं लेके आया हूँ। अब ये हमने फ्यूल टैंक की निचली साइड बनानी है, इस पर डिज़ाइन बनाना है। ये देखें, ये फ्यूल टैंक पे, तो अभी आपको डिज़ाइन भी बना के दिखाएंगे। तो ये फ्यूल टैंक का आपको जो ना ये नज़र आ रहा है, ये क्वार्टर का नाम भी डिफेंसो है और एक ग्रैंड है, क्योंकि ये तो दोनों कलर मिक्स होके जो ना वो ये गोल्डन पेंट बनता है। तो अभी आपको ये करके दिखाते हैं पेंट, इस जो ना फ्यूल टैंक के नीचे जो हमने डिज़ाइन बनाना है।